आज हम बनाएंगे मूली की चटनी, जिसे मैं बाजरे की रोटी के साथ सर्व कर रही हूँ। तो देखिए कैसे बनाते हैं। यहाँ एक कढ़ाई के अंदर ऑयल लिया है, जिसके अंदर मैंने 2 टमाटर और थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ डाल दी है। ये सीख रहे हैं, तब तक यहाँ पर मैंने मूली और उसके पत्तों को कट कर लिया है। अब हम इससे चटनी तैयार करेंगे। तो यहाँ पर ये मेरी सब्जी कट हो गई है। अब हम इससे चटनी बना रहे हैं। तो यहाँ पर ये टमाटर सीख गए हैं और लहसुन की कलियाँ मैंने सीख गई, इनको बाहर निकाल लिया और टमाटर की भी स्किन निकाल दी है और इन्हें भी निकाल लिया है। अब एक चॉपर के अंदर मैंने मूली के पत्ते, प्याज, मिर्ची और लहसुन और टमाटर डाल दिया। इन्हें क्रश कर लेंगे। फिर इसके अंदर मैंने नमक, मिर्ची, चाट मसाला और थोड़ा सा ऑयल डाल दिया। चटनी तैयार है।